हेलो स्टूडेंट, आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे डुअल नेचर ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो हमारा हेडिंग है क्या चीज़? डुअल नेचर ऑफ इलेक्ट्रॉन। इसका मतलब क्या होता है? इसको हिंदी बोलते हैं इलेक्ट्रॉन की दैत्य प्रकृति। यानी जो है एक ही पार्टिकल में दो तरह का बिहेवियर रिप्रेजेंट होना ही आपका डुअल नेचर ऑफ इलेक्ट्रॉन कहा जाता है, या डुअल नेचर हम उसको बोलते हैं। ऐसा में मतलब जो है कोई भी मान लीजिए वस्तु है जिसमें दो तरह का जो है गुण दिखाई दे, उसको बोलते हैं डुअल नेचर, दैत्य प्रकृति जो बोलते हैं, दोहरी प्रकृति उसको बोलते हैं। तो जैसे मान लीजिए हमारे पास जो है कोई यहाँ पे मान लीजिए हमारे पास यहाँ पे कोई पार्टिकल यहाँ पे पड़ा हुआ है, ठीक है। हमारे पास कोई यहाँ पे ठोस वस्तु यहाँ पे है, इसको हम लोग क्या कहेंगे कि यह क्या एक जो है यह एक पार्टिकल है। यानी इसका एक प्रॉपर्टी क्या दिख रहा है, यानी इसकी एक प्रॉपर्टी क्या दिख रही है आपको? इसकी एक प्रॉपर्टी दिख रही है कि यह जो है एक क्या है, पार्टिकल है। आपको साक्षात आपको दिख रहा है कि यह क्या है, एक पार्टिकल्स है, पार्टिकल है ये, ठीक है। और जब मान लो जब ये मोशन करना शुरू करेगा, जब यह गति करना शुरू करेगा तो एक क्या हो जाएगा, तरंग के रूप में गति करेगा, है ना। यानी ये तो ऑलरेडी एक जो है पार्टिकल्स है, एक कण है, लेकिन जब ये मोशन करता है, जब ये गति करता है, जिसमें जो है तरंग का गुण यानी वेव का गुण जो इसके अंदर जो है उत्पन्न हो जाता है। तो है तो एक ही पदार्थ, उसके अंदर दो तरह का गुण आ गया। एक तो उसके अंदर क्या है, कण का गुण है, दूसरा जो है तरंग का गुण है। यानी उसके अंदर जो है एक पार्टिकल का गुण है और एक जो है वेव का गुण है। तो एक ही जो है पदार्थ के अंदर, ठीक है, पार्टिकल और वेव दोनों गुण उपस्थित हैं, तो उसको बोलते हैं हम लोग डुअल नेचर, यानी कि दोहरी प्रकृति, यानी कि दैत्य प्रकृति। ऐसा में तो देखिए हमारे पास जो हम लोग बात कर रहे हैं स्पेशली जो है हम लोग बात करेंगे यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का। तो सबको पता है कि हम लोग पीछे जो है पढ़ चुके हैं कि इलेक्ट्रॉन क्या है, तो सब एटॉमिक पार्टिकल यानी कि फंडामेंटल पार्टिकल है, जो क्या होता है एटम में एग्जिस्ट करता है। तो जैसे मान लीजिए अभी हम लोग जो है जैसे हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, देखिए हमारे पास जो है ये हमारे पास ये हो गया हमारे पास एक आर्बिट, ठीक है। ये हमारे पास जो है एक आर्बिट हो गया, चलिए ये हमारे पास एक न्यूक्लियस हो गया, और इसके सराउंडिंग में हमारे पास एक आर्बिट है। यहाँ पे हमारे पास क्या एक आर्बिट है, और यहाँ पे मान लीजिए इलेक्ट्रॉन जो है इसमें पड़ा हुआ है यहाँ पे। और इलेक्ट्रॉन क्या है, हमको पता है कि एक पार्टिकल है। आपको एक तो प्रॉपर्टी दिखी रही है कि यह एक पार्टिकल है, और जब वो इस आर्बिट में जब ये मोशन करता है, जब वो गति करता है, तो जो एक वेव के फॉर्म में जो है ऐसे वो जो है मोशन करता है। तो है तो एक ही चीज़ इलेक्ट्रॉन है, लेकिन उसमें जो है पार्टिकल और वेव यानी कण और तरंग दोनों का गुण उसके अंदर जो है निहित है। इसी चीज़ को हम लोग बोलते हैं क्या चीज़? डुअल नेचर ऑफ इलेक्ट्रॉन, डुअल नेचर ऑफ इलेक्ट्रॉन। आई बात में तो यहाँ पे क्या कह रहा है, देखिए कह रहा है कि बेस्ड ऑन प्लैंक क्वांटम थ्योरी एंड बोर क्वांटाइज्ड ऑर्बिट डी ब्रॉगली सजेस्टेड दैट, यानी इलेक्ट्रॉन की जो है डुअल नेचर के बारे में, ठीक ना, डी ब्रॉगली ने कब बताया? जब जो है प्लैंक क्वांटम थ्योरी दे दिया गया था, बोर क्वांटाइज्ड ऑर्बिट हम लोग पढ़ चुके थे, जो है बता दिया गया था। तो प्लैंक क्वांटम थ्योरी और बोर क्वांटाइज्ड ऑर्बिटल के बेस पर जो है डी ब्रॉगली ने इलेक्ट्रॉन के डुअल नेचर को एक्सप्लेन किया। यानी इन दोनों थ्योरी के थ्रू जो है इलेक्ट्रॉन के डुअल जो है एक्सप्लेन किया कि ऐसा भी कुछ जो है फंक्शन होता है। फिर उन्होंने क्या बताया, उन्होंने कहा कि एवरी मूविंग पार्टिकल, उन्होंने कहा कि एवरी मूविंग पार्टिकल एक्जिबिट्स ए वेव नेचर, सो आल्सो द इलेक्ट्रॉन। यानी इलेक्ट्रॉन जो है क्या हो रहा है कि इलेक्ट्रॉन जब मूव करता है, एवरी मूविंग पार्टिकल जो है क्या कहा कि जो है कोई भी जो है गतिशील कण, या बस करें कि एवरी मूविंग पार्टिकल मतलब जो है कोई भी जो है गतिशील कण जो है तरंग के रूप में व्यवहार करता है, उसके अंदर जो है तरंग का गुण जो है पाया जाता है, और सेम टू सेम उसके अंदर जो है वह इलेक्ट्रॉन को फॉलो होता है। क्योंकि इलेक्ट्रॉन भी क्या एक पार्टिकल है, और जब भी वो मोशन करता है तो उसका जो है वेव का जो है प्रॉपर्टी ऑटोमेटिक जो है उत्पन्न हो जाती है। यानी जिस प्रकार जो है मूविंग पार्टिकल के अंदर पार्टिकल और वेव दोनों की प्रॉपर्टी होती है, वैसे ही जो है मूविंग इलेक्ट्रॉन के अंदर भी जो है पार्टिकल और वेव दोनों प्रॉपर्टी क्या होती है, पाई जाती है। इसको बोलते हैं हम लोग इलेक्ट्रॉन का डुअल नेचर। ऐसा में फिर इन्होंने क्या कहा, जो है इलेक्ट्रॉन बिहेव मोर लाइक वेव ऑन द वाइब्रेटिंग स्ट्रिंग
देन लाइक पार्टिकल, ठीक है, यानी कि इनके अंदर जो है पार्टिकल का भी गुण पाया जाता है और वेव का भी जो है गुण इनके अंदर जो है पाया जाता है। यानी इलेक्ट्रॉन जो है पार्टिकल और वेव यानी तरंग और कण दोनों का गुण जो अपने अंदर जो है निहित करके रखा हुआ है, जिसको बोलते हैं डुअल नेचर ऑफ इलेक्ट्रॉन। अब इन्होंने क्या कहा कि द वेव लेंथ ऑफ एनी पार्टिकल वेव कैन बी कैलकुलेटेड बाई द इक्वेशन। यानी जो है कह रहा है कि जो है मान हमारे पास कह रहा है कि कोई हमारे पास पार्टिकल है, कोई हमारे पास पार्टिकल है और वो जो है एक वेव के फॉर्म में जो है मोशन कर रहा है। कोई हमारे पास पार्टिकल है और वो जो है एक मोशन के फॉर्म में जो है कर रहा है वेव। हमारे पास कोई एक पार्टिकल है और जो है एक वेव के फॉर्म में जो है मोशन कर रहा है, यानी तरंग के रूप में गति कर रहा है। उसकी वेव लेंथ, उसकी तरंग दैर्ध्य, उसकी वेव लेंथ जो है हम जो है इस फार्मूले से फाइंड कर सकते हैं। फार्मूला क्या है, लेमडा इक्वल टू एच अपॉन वी। इसमें हमारे पास लेमडा क्या है, वेवलेंथ। हमारे पास इसमें जो है हमारे पास इसमें लेमडा क्या है बताइए, लेमडा होता है वेवलेंथ यानी कि तरंग दैर्ध्य। यानी हमारे पास जो लेमडा है वो क्या है, वेव लेंथ है, ये वेव लेंथ यानी कि तरंग दैर्ध्य है ये, ठीक है। और यस तो पता ही होगा आपको, यस क्या है, यस हमारे पास क्या है, प्लैंक कांस्टेंट है। और वी हमारे पास क्या है, वी क्या हमारे पास है, वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल, यानी कितनी वेलोसिटी जो है वह पार्टिकल जो है मूव कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर जो इक्वेशन बना है एच इक्वल टू सॉरी लेमडा इक्वल टू एच अपॉन एम वी, इसको बोलते हैं डी ब्रॉगली इक्वेशन। अब में इसको बोलते हैं डी ब्रॉगली इक्वेशन। इसको लेमडा इक्वल टू एच अपॉन एम वी को बोलते हैं डी ब्रॉगली इक्वेशन। और देखिए डी ब्रॉगली इक्वेशन और कोई हमारे पास सेंस में दिख रहा है, कह रहा है कि वेव लेंथ ऑफ मैटर वेव, ठीक है। यानी जो है कोई भी पार्टिकल जब जो है मूव के कर रहा है, वेव के फॉर्म में मूव हो रहा है, गति कर रहा है, तो उसकी वेव लेंथ हम लोग कैसे फाइंड करते हैं, तो लेमडा इक्वल टू एच अपॉन एम वी के थ्रू हम जो है उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। और हम इस इक्वेशन को हम क्या बोलते हैं, डी ब्रॉगली इक्वेशन। और इसमें हमारे पास लेमडा क्या है, डी ब्रॉगली वेवलेंथ, और यह क्या है, प्लैंक कांस्टेंट, ठीक है। और ये हमारे पास क्या है, मास ऑफ पार्टिकल्स, और भी हमारे पास क्या है, वेलोसिटी ऑफ मूविंग पार्टिकल यानी कि इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब देखिए हमारे पास जो है, अब हमको जो है जो फार्मूला है क्या हमारे पास है, लेमडा इक्वल टू एच अपॉन एम वी, इसको प्रूव करना है कि कैसे अपन ये जो है प्रूव हुआ है। देखिए फर्स्ट कह रहा है कि अगर हमारे पास जो है कोई पार्टिकल है, हमारे पास कोई पार्टिकल है और वो जो है पार्टिकल के नेचर में है। अगर हम जो है कोई हम लोग यहाँ पे जो है हम लोग कोई मेटल ही है, मान हम इलेक्ट्रॉन को ले लेंगे, इलेक्ट्रॉन को अगर हम पार्टिकल मान रहे हैं, इलेक्ट्रॉन को हम यदि जो है पार्टिकल मान रहे हैं, तो उसकी एनर्जी क्या होगी, E इक्वल टू एम सी स्क्वायर। क्या होगी, E इक्वल टू एम सी स्क्वायर है बस में। और कह रहा है कि अगर हम उस इलेक्ट्रॉन को वेव मान लें, अगर हम उस जो है जो इलेक्ट्रॉन है हम उसको वेव मान लें, तो उसकी एनर्जी क्या होती है, E इक्वल टू एच वी, यानी कि एच सी अपॉन लेमडा। आप लोग पीछे पढ़ चुके हैं। यानी जब आप इलेक्ट्रॉन को पार्टिकल मान रहे हैं, कण मान रहे हैं, तो उसकी ऊर्जा क्या होगी, E इक्वल टू एम सी स्क्वायर। अगर आप उसी इलेक्ट्रॉन को वेव मान ले रहे हैं तो उसकी एनर्जी क्या होती है, एच सी अपॉन लेमडा हो जाती है। तो कह रहा है कि ड्यू टू डुअल नेचर, यानी हमको पता है कि इलेक्ट्रॉन में क्या होता है, पार्टिकल और वेव दोनों के प्रॉपर्टी होती है। ठीक है, हम लोग क्या बोल सकते हैं कि E1 अपान E2, E1 अपान E2 हो गया। तो E1 की वैल्यू क्या है, एम सी स्क्वायर इक्वल टू E2 की वैल्यू क्या है, एच सी अपॉन लेमडा। इसको हम जब सॉल्व करेंगे यहाँ पर क्या हो जाएगा बताइए, यहाँ से क्या होगा हमारे पास, आपका हो जाएगा लेमडा एम सी स्क्वायर इक्वल टू एच सी। अब यहाँ पे हमारे पास क्या है, स्क्वायर है, तो हम यहाँ पे कैंसिल करें तो हम लोग यहाँ पे एक सी बचेगा। तो क्या हो जाएगा जो है लेमडा एम सी इक्वल टू कितना जाएगा, अब ये हो जाएगा। ठीक है, तो लेमडा इक्वल टू कितना हमारे पास हो जाएगा, एच अपान एम सी। ठीक है, एम सी हो गया। अब जो है हमको देखना ये है कि जो है इसमें जो है जो सी है वो क्या है, सी को हम लोग क्या बोलते हैं, सी को हम लोग क्या बोलते हैं, सी हमारे पास क्या है, वेलोसिटी ऑफ लाइट। सी हमारे पास क्या है, वेलोसिटी ऑफ लाइट, वेलोसिटी ऑफ लाइट सबको पता है ये। और लाइट क्या है,
प्रकाश क्या है, एक तरह का तरंग है, एक तरह का वेव है। यानी सी हम लोग यहाँ पे क्या ले रहे हैं, सी क्या है, एक तरंग का वेग है, एक वेव की है वेलोसिटी है, एक वेव की क्या है वेलोसिटी है। और v क्या होता है, एक पार्टिकल की वेलोसिटी होती है। बस आई बस समझ में। c क्या है, लाइट की वेलोसिटी यानी एक वेव की वेलोसिटी। और v हमारे पास क्या है, एक पार्टिकल की वेलोसिटी। और हम लोग पढ़ रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन में दोनों ही गुण एक साथ होता है, यानी c और v को हम यहाँ पे इक्वल मान सकते हैं कि नहीं मान सकते हैं। यानी c क्या है, एक वेव की वेलोसिटी है, और v हमारे पास क्या है, एक पार्टिकल की वेलोसिटी है। और हमने यहाँ पे क्या पढ़ रहे हैं, एक पार्टिकल और वेव क्या हो रहा है, कहीं जो है पदार्थ में पाया जाता है। यानी हम जो है सी को भी मान सकते हैं और वी को भी सी मान सकते हैं। तो हमारे पास जो फार्मूला बना है अभी पीछे क्या बना है कि लेमडा इक्वल टू एच अपान लेमडा इक्वल टू एच अपान एम सी। तो जहाँ पर आप सी लिखे हुए हैं वहाँ पे आप जो है लेमडा इक्वल टू एच अपान एम भी आप लिख सकते हैं, एम भी। यानी जहाँ पर सी लिखे आप वहाँ पर जो है भी आप जो है लिख सकते हो। देखिए आपका फार्मूला जो है पर डेरिवेट हो गया है, लेमडा इक्वल टू एच अपान एम भी। अब देखिए अब जो है हमारे पास एक और फार्मूला है, ठीक है। जैसे आप एक टर्म पढ़े होंगे मोमेंटम, आप एक टर्म पढ़े होंगे मोमेंटम, क्या होता है इसका सिंबल p, यानी संवेग, जिसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं संवेग। तो हमारे पास फार्मूला क्या है, देखिए लेमडा इक्वल टू हमारे पास है एच अपान एम सी। और सी दैट जो है हमारे पास p यानी मोमेंटम, यानी कि जो है संवेग बराबर क्या होता है मास इंटू वेलोसिटी, मास इंटू वेलोसिटी। यानी जहाँ पे मास और वेलोसिटी का प्रोडक्ट है वहाँ पर हम जो है मोमेंटम को राइट कर सकते हैं, लिख सकते हैं। तो सो दैट हमारे पास क्या फार्मूला बन जाएगा, लेमडा इक्वल टू एच अपान टी, ठीक है, लेमडा इक्वल टू एच अपान